देखो, किसी पे आंख बंद करके भरोसा करोगे तो आपके साथ भी यही होगा जो इस लड़की के साथ हुआ। सबसे पहले ये लड़की अपने फोन पे बात करने के लिए फोन को बाहर निकालती है, लेकिन इसके पैसे भी साथ में बाहर गिर जाते हैं। फिर ये लड़की इस दूसरी लड़की पे भरोसा करके अपने पैसे उठाने को बोलती है, लेकिन इसे कहाँ पता था कि इसके साथ अभी क्या होने वाला है। और ये लड़की इसके पैसों को उठा देती है और कहती है कि ये तुम्हारे पैरों को क्या हुआ है। फिर ये लड़की बताती है कि मेरे साथ एक एक्सीडेंट हो गया था जिसमें मेरे पैर फ्रैक्चर हो गए। इतना सुनकर ये लड़की इसको भिखारियों की तरह एक नोट देती है और बाकी सारे पैसे लेकर भाग जाती है। वैसे इस लड़की के साथ बहुत बुरा हुआ।